अगर आप भी सीए हैं, एडवोकेट हैं या आर्किटेक्ट हैं या अपने लिए अल्ट्रा लग्जरी ऑफिस स्पेस सर्च कर रहे हैं तो आज मैं आप सभी के लिए दिल्ली के अंदर पश्चिम विहार में अल्ट्रा लग्जरी ऑफिस स्पेस लेकर आया हूँ, वो भी मात्र 14,250 रुपये पर स्क्वायर फीट के रेट पर। तो अगर इस प्रोजेक्ट के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में एंड तक बने रहें। हेलो एवरीवन, आई एम नितिन उपाध्याय। जैसा कि आप सभी को पता है कि मैं आप सभी के लिए रेजिडेंशियल हो, कमर्शियल हो, सारी अपडेट लेकर आता रहता हूँ प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग। तो आज फिर मैं आप सभी के लिए कमर्शियल प्रॉपर्टी लेकर आया हूँ। ये हमारा प्रोजेक्ट रहने वाला है। मेरे पीछे सामने ही मैं प्रोजेक्ट की साइट पर खड़ा हूँ, आप देखिए। ये हमारा गैलेक्सी ग्रुप का प्रोजेक्ट बन रहा है, जो कि इस प्रोजेक्ट का नाम रहने वाला है स्वाडी जेम्स। अगर मैं बात करूँ लोकेशन की तो पूरा रेजिडेंशियल एरिया है, आप मेरे पीछे देख रहे हैं। रेजिडेंशियल एरिया, रेजिडेंशियल के बीच में कमर्शियल प्रोजेक्ट लेकर आया हूँ, जिसमें रिटेल, फूड कोर्ट, मल्टीप्लेक्स और साथ में आपको प्रीमियम अल्ट्रा लग्जरी ऑफिस स्पेस मिल रहा है इसमें। अब मैं बात करता हूँ प्रोजेक्ट की, तो ये पूरा प्रोजेक्ट है 0.57 एकड़ की लैंड पर बन रहा है। -3 तक इसमें कार पार्किंग बना के दे रहा हूँ। ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर इसमें रिटेल मिल रहा है। सेकंड फ्लोर पे आधा फूड कोर्ट है और आधा रेस्टोरेंट है। थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ इसमें मल्टीप्लेक्स आ गया है। हाँ, पश्चिम विहार में आपने पहली बार सुना होगा मल्टीप्लेक्स। यहाँ से 7 से 8 किलोमीटर के डिस्टेंस पर आपको मल्टीप्लेक्स नहीं मिलेगा। यहाँ के लोगों को मल्टीप्लेक्स के लिए या तो जनकपुरी, या तो रिठाला, या तो नेताजी सुभाष प्लेस पैसिफिक मॉल में जाना पड़ता है। तो ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई है। मेरे प्रोजेक्ट में मल्टीप्लेक्स आ चुका है। सिनेमैक्स के साथ ऑलरेडी लीज साइन हो चुकी है 21 सालों के लिए। और अब मैं बात करता हूँ ऑफिस स्पेस की, तो 6th फ्लोर इसमें सर्विस फ्लोर है। 7th फ्लोर से लेके 16वें फ्लोर तक, 16 फ्लोर तक पूरा हमारा ऑफिस स्पेस रहने वाला है। जो कि अगर मैं बात करूँ प्राइस की तो 14,250 रुपये का प्राइस रहने वाला है मेरे प्रोजेक्ट का। मेरे पास कुछ ऑप्शन अवेलेबल है, आप ये देखिए। डीडीए की बिल्डिंग्स हैं, लीज पर है। यहाँ पर आपको 16,000 17,000 रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट मिल रहा है, जहाँ पर आपको ना ही कार पार्किंग, ना ही लिफ्ट, ना ही आपको सिक्योरिटी और ना ही कोई एसी वगैरह कुछ भी सुविधा नहीं मिल रही। अगर आप मेंटेनेंस देखेंगे तो सरिये बाहर आ रहे हैं, लेंटर टूट के गिर रहा है, प्लस्तर उखड़ रही है, ऐसी बिल्डिंग्स है। अगर इन प्रोजेक्टों का, इन ऑफिस स्पेस का ये रेट होगा तो मेरा जो प्रोजेक्ट है आपको इसमें बीआरवी, एसी, टफन ग्लासेस, लिफ्ट, कार पार्किंग, -3 तक इसमें कार पार्किंग भी दे रहा हूँ आपको। 24 घंटे की आपको सिक्योरिटी भी मिलेगी इस प्रोजेक्ट में। तो सारी सुविधा के साथ मेरा ये प्रोजेक्ट बन रहा है, जो कि आपको जितनी प्रॉब्लम होती है, जैसे कि सीए हो गए, एडवोकेट हो गए, आर्किटेक्ट हो गए, इन सबको प्रीमियम ऑफिस स्पेस चाहिए होता है। पश्चिम विहार जैसे एरिया में नहीं है। यहाँ के लोगों को एनएसपी, नेताजी सुभाष प्लेस जाना पड़ता था अपने ऑफिस के लिए, और वहाँ का भी मैं अगर आपको रेट बताऊँ तो 25 से 26,000 रुपये पर स्क्वायर फीट का रेट है, जो कि वहाँ के प्री लॉन्चिंग प्रोजेक्ट है। अब मैं बात करता हूँ यहाँ की, तो मैं आपको 14,250 रुपये में पर स्क्वायर फीट का रेट दे रहा हूँ आपको ऑफिस स्पेस का, जिसमें आपको पूरा अल्ट्रा लग्जरी ऑफिस स्पेस मिल रहा है। अब मैं बात करता हूँ पेमेंट प्लान की, तो पेमेंट प्लान भी काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, जो रहने वाला है 35-65 का पेमेंट प्लान है। आपको मात्र 18 लाख रुपए आपको अभी पे करना है। बाकी जो पेंडिंग पेमेंट है वो आपको सीधा पोजीशन पे करना है। 35-65 का पेमेंट प्लान रहने वाला है। और मैं बात करता हूँ बुकिंग की, तो आपको 2.5 लाख रुपए देकर आप अपनी यूनिट बुक करवा सकते हैं। मेरे पास 7th फ्लोर से लेके 16 फ्लोर तक पूरा ऑफिस स्पेस मेरे पास है। 148 ऑफिस स्पेस है मेरे पास टोटल। तो अगर आप भी चाहते हैं इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना और अपने लिए अल्ट्रा लग्जरी ऑफिस स्पेस बुक करवाना, तो मुझे नीचे दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। बाकी एक बार आपको कॉल या व्हाट्सअप करना है, बाकी सारी सर्विस मेरी होगी। साइट विजिट बुक करवाने के लिए मुझे नीचे दिए गए नंबर पे कॉल करें। थैंक यू।